पंछियों की सबसे डरावनी आवाज जिनको सुनकर आपकी फटके हाथ में आ जाएगी। तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आपको ये डॉग क्यूट लगता है, वरना ये मक्कड़ आपको खा जाएगा। नंबर 1, लायर बर्ड। इसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा कि कोई बच्चा रो रहा है। नंबर 2, व्हाइट बेल बर्ड। इसकी आवाज सुनकर लगता है कि कोई मौन कोई अलर्ट अलार्म बज रहा है। नंबर 3, कीवी बर्ड। इसकी आवाज किसी मॉन्स्टर के चिल्लाने जैसी लगती है।